अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद राशिद बात कर रहा हूँ गाजी खान से। उम्मीद करता हूँ सभी दोस्त ठीक होंगे। पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, क्योंकि रोज़ की मजीद अच्छी वीडियो अभी को मिलती रहेंगी। ये माशाल्लाह हमारे पास 4 टाइडे खड़े हैं फॉर सेल, खस्सी और 2 दांत है माशाल्लाह, डबल हेडी माशाल्लाह, सारे मोटे हैं। 4 पकड़ो है, पकड़े 4। ये देखिए माशाल्लाह, इनका वजन देखें माशाल्लाह, बिल्कुल भरे हुए हैं माशाल्लाह। ये देखें वो वक्त कर 14 माशाल्लाह, 4 खूबसूरत हैं, बहुत अच्छी हाइट में, लंबाई लेंथ सबकी बिल्कुल ओके। जिस पे चाहिए फॉर सेल है, रब्ता करेगा इंशाल्लाह। फाइनल प्राइस है, बिल्कुल फाइनल प्राइस 80,000 के 4 है माशाल्लाह, 20-20,000 के। छोड़ भाई छोड़ है क्या दे हमने। और ये खस्सी है, 2 दांत है माशाल्लाह, एक खीरा है, 3 2 दांत है। और जो खीरा है वो भी पक्का खीरा है इंशाल्लाह, कुर्बानी पे दोंदा हो जाएगा। और प्योर वाइट है माशाल्लाह, गुलाबी है। ये देखें ओ बड़ा और बुलावा, ये चीज़ें आप चेक करें, क्वालिटी माशाल्लाह इनकी चेक करें, बहुत अच्छी हाइट है, लंबाई लेंथ सबकी बिल्कुल ओके। ये देखिए माशाल्लाह, चारों खूबसूरत हैं और फाइनल प्राइस 80,000 के हैं चारों माशाल्लाह, खूबसूरत चीज़ें। और दवाई दे, ये देखिए माशाल्लाह, बहुत ही प्यारी चीज़ें, खूबसूरत चीज़ें, बहुत अच्छी हाइट है, लंबाई लेंथ बिल्कुल ओके और प्योर वाइट है माशाल्लाह, 20-20,000 के फाइनल प्राइस। ये बता, ये देखिए माशाल्लाह, बहुत ही प्यारी चीज़ें। इधर हमारे ये माशाल्लाह देखिए, डबल हेडिंग में माशाल्लाह चारों बिल्कुल, बहुत ही खूबसूरत चीज़ें, बिल्कुल अलग किस्म की चीज़ें और प्योर वाइट है माशाल्लाह बिल्कुल। ये देखें एक ये माशाल्लाह, बहुत ही प्यारी चीज़ें। चौथा और दवा, ये चीज़ें चेक करें, क्वालिटी इनकी चेक करें माशाल्लाह, बहुत अच्छी क्वालिटी है, लंबाई हाइट वेट बिल्कुल ओके माशाल्लाह, खूबसूरत चीज़ें बिल्कुल। ये माशाल्लाह देखें, चौथा और दे पकड़ा, जिस पे को चाहिए रब्ता करेंगे इंशाल्लाह। फाइनल प्राइस 80,000 है माशाल्लाह, खूबसूरत चीज़ें बिल्कुल, एक से बढ़कर एक चीज़ें नायाब हीरे। ये माशाल्लाह 4 के 4, ये देखें चारों 80,000 के माशाल्लाह, खूबसूरत चीज़ें है। कल ये माशाल्लाह देखें माशाल्लाह, बहुत ही प्यारी चीज़ें, 80,000 के 4 है माशाल्लाह।